अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। दोस्तों आज आपके लिए बड़ा ज़बरदस्त नुस्खा लाया हूँ, ख़ासकर उन लोगों के लिए जिन्होंने बचपन में बहुत ज़्यादा गलतकारियाँ की हैं और अब आकर उनको पछतावा होता है कि काश हमने अपने हाथों से अपनी जवानी को बर्बाद ना किया होता तो आज हमें ये दिन ना देखना पड़ता। दोस्तों देखिए, सबसे पहली चीज़, अगर किसी ने अपने हाथ से अपनी जवानी को बर्बाद किया, मुश्तज़नी की, और इतनी मुश्तज़नी की कि उनके नफ्स में टेढ़ापन आ गया या सुकड़न आ गई, अंदर की तरफ चला गया है, छोटा पड़ गया है, पतला पड़ गया है और कंडीशन ये हो गई है कि बिल्कुल भी नफ्स के अंदर जान नहीं आती है और तनाव नहीं आता है, तो ऐसे मायूस लोगों के लिए मैं आज बड़ा लाजवाब एक तिला बताने वाला हूँ। दोस्तों ये तिला शाही है और ये तिला 20 दिन के अंदर अंदर आपको वो गज़ब का रिज़ल्ट दे देगा। आपकी जितनी भी कमज़ोरियां हैं नफ्स के अंदर वो सारी की सारी दूर हो जाएंगी। देखिए, सबसे पहला काम होता है नसों को तंदुरुस्ती देना, नसों को ताकत देना। अगर आपकी नसों के अंदर ताकत ख़त्म हो चुकी है तो आपके नफ्स के अंदर जान नहीं आएगी, तनाव नहीं आएगा। अगर आप चाहते हैं कि आपके नफ्स में भरपूर तनाव आए और ऐसा तनाव आए कि वो टूटे ना, तो उसके लिए आपकी नसों का मजबूत होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए दोस्तों, अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं इस तिले को तो इससे पहले आपको मुगल्लिज़ नुस्खा ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए और उसी के साथ आपको मुकव्वी नुस्खा भी इस्तेमाल करना चाहिए। उसका ज़िक्र हम इंशाल्लाह अगले वाले वीडियो में आपके सामने करेंगे। फ़िलहाल आज मैं आपको तिले के बारे में बताने वाला हूँ। तो अगर आप तिले की तलाश में हैं और ऐसे तिले की तलाश में हैं जो आज तक आपको नहीं मिला है तो मैं आपको दे रहा हूँ। ये तिला कीमत में भी कम है और रिज़ल्ट के एतबार से तो बहुत आला और बहुत अच्छा है, जो अपनी तारीफ़ खुद है। और 20 दिन में ही ये उज़्व में ऐसी मर्दानगी पैदा कर देगा, अगर आपके मुर्दा रगे भी हैं तो वो भी बहाल होकर नई ज़िंदगी की शुरुआत करने लगेंगी। और इसका काम ये है कि ये कम से कम 20 दिन और ज़्यादा से ज़्यादा 30 दिन के अंदर ये उज़्व ख़ास को आपके मुकम्मल कर देगा, उसकी तमाम ख़राबियों को दूर कर देगा। जिन्होंने मुश्तज़नी की है, इक़लामबाज़ी की है, उसकी वजह से आपके रगों में कमज़ोरी आ गई है तो ये उसको दूर कर देता है। तो चलिए चलते हैं सीधे अब नुस्खे की तरफ। सबसे पहली चीज़ आपने लेनी है खरातीन। ठीक है, खरातीन जिनको कैचुए बोलते हैं, ये आपने लेने हैं। अच्छे साफ़शुदा आप खरातीन लें, ठीक है, उनके अंदर मिट्टी वगैरह ना हो, ऐसे आप खरातीन तलाश करें। और उसके बाद आपने लेना है बीर बहुटी। ठीक है, ये भी उम्दा क्वालिटी की आप बीर बहुटी ले लें। और उसके बाद आपने लेनी है जोंक, और उसके बाद आपने लेनी है लौंग, उसके बाद जायफल, उसके बाद मालकंगनी, उसके बाद सुम्मुलफार सफ़ेद वाली, उसके बाद अकरकरा ईरानी, और उसके बाद आपने लेनी है चर्बी बकरा, बकरे की चर्बी। उसके बाद आपने लेनी है जर्दी बेज़ा मुर्ग, और उसके बाद आपने लेना है आबे प्याज, और उसके बाद आपने लेना है आबे लहसुन, और उसके बाद आपने लेनी है रेग माही, उसके बाद दालचीनी, और उसके बाद आपने लेना है ऑयल ज़ैतून, और उसके बाद आपने लेना है ऑयल तिल। ठीक है, ये 16 चीज़ें हैं। और सबसे लास्ट में जो लेना है आपने बिच्छू लेना है, जिसके अंदर ज़्यादा जहर हो। ठीक है, आप चाहें तो इसको छोड़ भी सकते हैं, ऑप्शनल है वैसे तो। और जिनको जानकारी नहीं है तो वो तो बिच्छू का बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। ठीक है, तो ये 16 चीज़ें हैं। अब ये 16 चीज़ें आपने लेनी कितनी है, देखिए इसको अच्छी तरह से आप समझ लीजिए। खरातीन आपने 1 तोला लेना है, बीर बहुटी 1 तोला, जोंक 6 अदद, लौंग 1 तोला, जायफल 1 तोला, मालकंगनी 1 तोला, और सुम्मुलफार सफ़ेद 1 तोला, अकरकरा ईरानी 1 तोला, और बकरे की चर्बी आपने 3 तोला लेनी है, जर्दी बेज़ा मुर्ग 7 अदद लेनी है, और आबे प्याज आपने 20 तोला लेना है, आबे लहसुन आपने 20 तोला लेना है, रेग माही आपने 1 तोला लेनी है, दालचीनी आपने 1 तोला लेनी है, ऑयल ज़ैतून 5 तोला लेना है, और ऑयल तिल 5 तोला लेना है। अब करना क्या, आपने
इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद में मिट्टी के बर्तन में आप इसको डाल करके चूल्हे पे हल्की आंच पर पकाएं। ठीक, एक तरीका ये हो गया। और दूसरा तरीका ये है कि इन सारी चीज़ों को आप मिट्टी के बर्तन में एक कूजे में रख दें और रखने के बाद में ऊपर से ढक्कन लगा के इसकी गिल हिकमत करके आपने उपलों की आग में इसको रख देना है। ठीक है, दबा के रख देना आपने इसको, और इस तेज़ आग नहीं जलानी बिल्कुल भी, बस उसको सुलगते रहने देना है। तो इस तरह से भी इसका तेल निकाला जा सकता है। जो इस तरीके से निकलेगा वो बहुत शानदार होगा, उसका रिज़ल्ट भी बहुत ज़्यादा अच्छा होगा। जो चूल्हे पे पकाया जाएगा तो उसमें थोड़ा कम रिज़ल्ट मिल सकता है। तो बहरहाल जो आपको आसान लगे आप उस तरीके से इसका तेल निकाल लें। और इसकी पहचान यही है तेल तैयार होने की, जब सारी चीज़ें जल जाएंगी तो आपने समझ लेना है कि ये तेल हमारा तैयार हो गया है। अब आपने इसको छान लेना है और छानने के बाद में किसी बोतल के अंदर इसको महफूज करके रख लेना है। दोस्तों, इसके फ़वाइद तो इतने हैं कि ये नुस्खा अपनी तारीफ़ ख़ुद करेगा और इसको क़ुव्वत का ख़जाना भी कह सकते हैं। और जितने भी माहिरीन हुक्मा हैं उन सब का निचोड़ ये वाहिद नुस्खा है जिस पर तमाम हुक्मा और माहिर जिनसियात का मुत्तफ़िक़ा फ़ैसला है। सब मुत्तफ़िक़ हैं इससे, किसी की दो राय नहीं है। तो अब इसके तरीक़ा इस्तेमाल तो आपने सुन लिया होगा कि आपने एक कॉटन का टुकड़ा भिगोना है और जो पेनिस है उसकी कमर पे और उसकी दोनों साइडों में और उसकी जड़ में इस तरीके से इसकी मसाज करनी है। और एक चीज़ का आपने ख्याल रखना है, जब भी आप मसाज किया करें किसी भी ऑयल की, तो सबसे पहले आप अपने पेनिस को यानी उज़्व ख़ास को पानी से धो लिया करें। गुनगुने पानी से धोएंगे तो ज़्यादा बेहतर है। उसके बाद सूती कपड़े से उसको साफ़ कर लिया करें। और जब आप उसकी मालिश करें तो इसमें एक चीज़ का आपने ध्यान रखना है कि एक हाथ से उसको आगे की तरफ खींच के रखना है, यानी उसका जो सर होता है उसको पकड़ के आपने आगे की तरफ खींच के रखना है और एक हाथ से उसकी मालिश करनी है। 2 उंगलियों से कर लें, ठीक है, 2 उंगलियों से या 1 उंगली से ज़्यादा बेहतर रहता है। तो अच्छी तरह से उसके रग रग में उसके जितने भी छिद्र होते हैं, जितने भी छेद होते हैं, उन सब के अंदर अच्छी तरह से ऑयल पहुंच जाना चाहिए। तो इसका डबल बेनिफिट मिलता है। बहुत सारे लोग शिकायत करते हैं तिल्ला लगाने के बाद में भी उनको कोई आराम नहीं मिलता है, तो उनका तरीका इस्तेमाल गलत होता है। इस्तेमाल करने का तरीका उनका सही नहीं होता है, उनको तरीका आता ही नहीं है। तो इस वजह से इसका फ़ायदा कम उठाने के लिए मिलता है। तो अगर आप भरपूर फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो इसको सही तरीके से इस्तेमाल करें। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा और अच्छा भी लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।